Hey guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing very good. First of all, a very happy new year to all. 2020 जो था वो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं रहा किसी के लिए भी, लेकिन 2021 में एंटर करने से पहले हम बहुत सारी गुड होप्स एंड विशेस के साथ जाना चाहते हैं, जिससे कि वो पूरा साल अच्छे से निकल जाए। 2020 ने बहुत कुछ सिखा दिया, सो गुड बाय हम इसको बोल सकते हैं। एंड 2021 के लिए आई विश टू गॉड कि आप लोगों का ईयर बहुत अच्छा हो, सब कुछ बहुत अच्छा हो आपके साथ। 2021 में जो कुछ भी आप चाहते हैं वो आपको मिले। अब हम बात करते हैं वीडियो के बारे में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी प्रॉब्लम के बारे में जो बच्चों को विंटर्स में बहुत परेशान करती है, और वो है सर्दी और खांसी, कोल्ड एंड कफ जिसे हम बोलते हैं। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जो इन विंटर्स में बच्चों को बहुत परेशान करती है। ब्लॉक नोज़, कंजेशन, कोल्ड, कफ, ये सब बच्चों में लगा ही रहता है। थोड़ा सा भी हवा के साथ एक्सपोजर हुआ, थोड़ा सा भी बेचारे बाहर खेलने गए, सर्दी खांसी जुकाम ये सब लगा रहता है। अगर स्पेशली आपके बच्चे की फर्स्ट विंटर है तो थोड़ा सा और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है बच्चे को इन सब चीज़ों से बचा के रखना। और अगर बच्चे को खांसी जुकाम या कोई फ्लू हो गया है तो एज ए पेरेंट हम बहुत ज़्यादा वरीड हो जाते हैं कि ऐसा क्या करें कि बच्चा जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। मैं यहाँ कुछ आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगी जो हम फॉलो करते हैं आयांश के साथ में, जो बहुत ही यूज़फुल हमने देखे हैं कि होते हैं। सो आई थॉट कि ये टिप्स मुझे आप लोगों से शेयर करनी चाहिए, जिससे कि आप लोगों को भी इससे हेल्प मिल पाए। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। द फर्स्ट थिंग इज़ कि अगर आपके बच्चे को कोल्ड या कफ हुआ है, उसे सर्दी खांसी हुई है, तो एक जो चीज़ है, जो सबसे पहली चीज़ आपको करनी है, दैट इज़ ब्रेस्ट फीड। गाइज, ब्रेस्ट फीड मैंने अपने पहले भी बहुत सारे वीडियोस में बोला है कि जो ब्रेस्ट मिल्क होता है वो मिरेकल मिल्क होता है। तो अगर जितना ज़्यादा आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराएंगे उतना ज़्यादा बच्चे के लिए अच्छा होता है। रिसर्च में ऐसा देखा भी गया है कि जो ब्रेस्ट फीड बेबीज़ होते हैं उनकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है एज़ कम्पेरिजन टू अदर्स। तो ब्रेस्ट फीड कराना बच्चे को बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब भी आपको बच्चा नॉर्मली भी, आई एम नॉट सेइंग कि जब भी उसको सर्दी खांसी जुकाम हो तभी आप उसको ब्रेस्ट फीड कराएं, नॉर्मली भी जितना ज़्यादा हो सके आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराइए, बच्चे के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपके बच्चे को कोल्ड कफ हुआ है, उस केस में अगर आप उसको ब्रेस्ट फीड कराएंगे तो उस केस में उसकी रिकवरी के चांसेस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, बिकॉज ब्रेस्ट मिल्क जो होता है वो अपने आप में उसमें एंटी बैक्टीरियल एंटीबायोटिक होता है, तो वो बच्चे को बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। दूसरी जो चीज़ है दैट इज़ हाइड्रेशन। गाइज, अगर आपका बच्चा 6 मंथ से छोटा है तो उसे हाइड्रेट रखने के एक ही तरीका है। यूजुअली आप उसे दूध पिला सकते हैं जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है, बिकॉज 6 मंथ से छोटे बच्चे को ना आप सूप दे सकते हैं ना आप पानी दे सकते हैं। तो अगर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीड पर है तो आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप उसे ब्रेस्ट फीड कराइए। अगर आप उसे फार्मूला मिल्क देते हैं तो आप उसे फार्मूला मिल्क दीजिए जितना कि बच्चा पी पाता है। जब भी वो डिमांड करता है आप उसे फीड कराइए, ये बच्चे की रिकवरी के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपका बच्चा 6 मंथ से ऊपर है तो आप उसे सूप दे सकते हैं, क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी गर्म होती है। आप वेजिटेबल सूप बनाइए, फ्रूट सूप बनाइए, या मिक्स करके बना सकते हैं। एप्पल ले सकते हैं, आप टमाटो ले सकते हैं, अ, अ, उसमें थोड़ा सा अदरक डाल लीजिए, हल्का सा पिंच ऑफ सॉल्ट डाल लीजिए। अगर आप अपने बच्चे को देते हैं तो उस गाजर डाल लीजिए। इन सब का आप अच्छे से प्यूरी बना के थोड़ा सा पानी मिला के गैस पर अच्छे से सूप बना सकते हैं और बच्चे को दे सकते हैं। 6 मंथ से ऊपर के बच्चे को हम पानी भी पिला सकते हैं। तो जितना ज़्यादा हो सके आपको बच्चे को हाइड्रेटेड रखना है। ये ना सिर्फ बच्चे के लिए, हम बड़ों के लिए भी बोला जाता है कि जब भी अगर थोड़ी तबीयत ख़राब होती है डॉक्टर बोलता है कि स्टे हाइड्रेटेड जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। यूजुअली भी अगर आप बीमार भी नहीं है तो भी हाइड्रेटेड रहना बॉडी के लिए, स्किन के लिए बहुत ज़रूरी होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तीसरी जो चीज़ है जो हमें बच्चों के लिए ध्यान रखनी है वो है मसाज। गाइस, मसाज जो होती है वो बच्चे के लिए वंडर की तरह काम करती है। अगर आपका बच्चा छोटा है, मैं छोटा नहीं कहूँगी इस केस में, आई थिंक जब तक पॉसिबल हो सके जब तक आप बच्चे को मसाज दीजिए। इट इज़ ऑफ 2 ईयर्स 3 ईयर्स जब तक आप बच्चे को दे सकते हैं, उसकी बॉडी के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए मसाज बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। तो मसाज देना बच्चे को बहुत ज़रूरी होता है। अच्छा, विंटर्स में कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि बिकॉज सर्दी का मौसम है बच्चे को मसाज कैसे दें, उसे ठंड लग जाएगी। तो इस केस में आपको ध्यान रखना है कि आप एक क्लोज्ड इन्वायरमेंट में आप अपने रूम को अच्छे से बंद कर लीजिए, जहाँ पे हवा ना आए बाहर से। वहाँ पर आप एक गुनगुना तेल लेके, ल्यूक वार्म ऑयल लेके, कोई भी ऑयल जो भी आप अपने बच्चे की मसाज के लिए यूज़ करते हैं वो ऑयल लेके आराम से उसे जेंटली मसाज कर सकते हैं। इससे बच्चे को गर्माहट मिलेगी। अच्छा, रूम में आप रूम हीटर यूज़ कर सकते हैं, रूम के टेम्परेचर को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए, बिकॉज अभी विंटर्स का सीज़न है, सर्दी बहुत ज़्यादा है। तो इफ़ यू वांट यू कैन यूज़ रूम हीटर। अगर आपके पास ड्राई हीटर है तो आई प्रेफर कि आप थोड़ी देर पहले चला दीजिए, उसके बाद बेबी को उस रूम में लेके जाइए और आराम से मसाज कर दीजिए। चौथी जो चीज़ है दैट इज़
मसाज का ही जो पार्ट है दैट इज़ मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल जो होता है गाइस, ये अपने आप में भी बहुत अच्छा माना जाता है बच्चों के लिए, इवन नॉट बच्चों के लिए, बड़ों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो मस्टर्ड ऑयल के साथ आपको करना क्या है, आपको लेना है आधा कटोरी मस्टर्ड ऑयल। उसमें आपको 5-6 पीसेस ऑफ गार्लिक, लहसुन जिसे हम बोलते हैं, वो लेना है। उसमें आपको आधा चम्मच या उससे थोड़ा कम अजवाइन लेना है। आपको मस्टर्ड ऑयल को सबसे पहले आग पर चढ़ा के गर्म करना है। जब वो अच्छे से गर्म हो जाए तो आप उसमें छिले हुए लहसुन डाल दीजिए और उसी में तभी उसमें अजवाइन डाल दीजिए और इसको जलने नहीं देना है। जब ये हल्का ब्राउनिश हो जाए आपको उतार लेना है और इस तेल को आप बना के रख लीजिए। हल्का गुनगुना, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं यूज़ करना है, आपको ध्यान रखना है बिकॉज़ बच्चों की जो स्किन होती है बहुत ही डेलिकेट होती है। तो आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा आप गर्म ना यूज़ करें। हल्का गुनगुना ऑयल आप उसकी चेस्ट पर, बैक पर, ये जो एरिया होता है हाथ वाला ये जो एरिया होता है, इस पर, नेल्स पर और पैरों के तलवे पर रात को सोते टाइम आप, और मसाज के टाइम भी आप लगा सकते हैं। रात को सोते टाइम ही लगा दीजिए। बच्चे को अच्छे से कवर कर दीजिए। बच्चे को बाहर का एक्सपोजर ना मिले एटलीस्ट 1 आवर। हवा लगेगी तो फिर ये चीज़ें उल्टा असर करती है, इसलिए ध्यान रखना कि बच्चे को हवा ना लगे इसके बाद में। इससे बच्चे को बहुत जल्दी आराम मिलता है। अभी अयाज को कुछ दिन पहले सर्दी हुई थी, हमने भी उसके साथ यही किया था और ये इसने हमें बहुत ज़्यादा हेल्प की थी उसको रिकवर करने में बहुत जल्दी। विदिन 2 डेज़ वो ठीक भी हो गया था। नेक्स्ट थिंग जो आती है वो आती है कि गर्म कपड़े का सेक। आपने देखा होगा, आपके जो बहुत पुराने बुजुर्ग होते हैं, आपके घर में जो एल्डर्स होते हैं, जो बड़े लोग होते हैं, वो बोलते हैं कि सिकाई कर दो इसकी। सिकाई वाला जो पार्ट होता है उसमें अगर आप मसाज करने के बाद में या फिर आप मस्टर्ड ऑयल वाली मसाज करने के बाद में बच्चे को ये सिकाई करते हैं तो इसका जो इफ़ेक्ट होता है वो और ज़्यादा डबल हो जाता है। इस केस में आपको करना क्या है, आपको प्रेस लेनी है। प्रेस अगर आप चाहें तो प्रेस ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप, कुछ लोग मैंने तवे से भी करते हुए देखा है कि वो गरम गरम तवा लेके नीचे रख लेते हैं, ऊपर बेबी बैग पे लेटा होता है और आराम से, लेकिन वो क्लीन होना चाहिए तवा, और आराम से कपड़े से उसको धीरे धीरे सेक लगाते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो गरम आपको चेक करके लगाना है कि बहुत ज़्यादा गरम ना हो, बिकॉज अगेन बच्चे की स्किन बहुत ही डेलिकेट होती है, तो आपको बहुत ज़्यादा गरम उस पर कुछ भी यूज़ नहीं करना है। पहले आप खुद से टेस्ट करके अपने इस हिस्से पर उसको लगा के देखिए। अगर आपको लगता है कि बच्चा सहन कर पाएगा तो ही उसके लगाइए, या फिर आप प्रेस भी ले सकते हैं। आप एक अलग किसी भी प्लग में प्रेस लगा लीजिए, उससे धीरे धीरे सेक करके बच्चे को कपड़े से सेक दे सकते हैं आप आराम से। प्रेस के केस में आपको ध्यान रखना है, प्रेस और मैं हर केस में बोलूँगी, जब भी आप बच्चे को सेक दे रहे हैं कपड़े का, तो आपको जो भी चीज़ है जिससे भी आपको बच्चे को सेक दे रहे हो उसको बच्चे से बहुत दूर रखना है। बिकॉज़ यार बच्चे इतना ज़्यादा उछलते हैं कि आपको नहीं पता वो कब हाथ मार दे, कब पैर मार दे, उस बेचारे को पता भी नहीं होता और क्या ऐसा सीन क्रिएट हो जाए। इसलिए बी वेरी कॉशियस कि आप ये सब चीज़ें बच्चे से दूर रखें। नेक्स्ट थिंग जो आती है वो आती है स्टीम। गाइस, नॉट ओनली फॉर बेबीज़, स्टीम जो होती है वो हम बड़ों के लिए भी बहुत बेनिफिशियल होती है। आपने देखा होगा, जब भी हमारी नोज़ ब्लॉक होती है, हमें सर्दी खांसी जुकाम होता है, हर कोई यही बोलता है कि स्टीम ले लो, और हम अपने लिए करते भी यही हैं। अब बच्चे को भी अगर आप स्टीम देंगे तो उसकी रिकवरी बहुत जल्दी हो जाती है, लेकिन बच्चे को स्टीम देना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है बिकॉज़ वो बड़ों की तरह स्टीम नहीं ले सकती कि आपने एक भगोना रखा और उसमें से आराम से टॉवल लेके कंबल लेके स्टीम ले ली। बच्चों को आप ऐसा नहीं करा सकते। तो उस केस में करना क्या है, मैं आपको बता दूँ कि हम अयाज के साथ करते क्या है। या तो आप स्टीमर ले लीजिए, अगर आपके पास स्टीमर है वेल एंड गुड, आप स्टीमर से बच्चे को आराम से स्टीम दे सकते हैं। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आपको अपने बाथरूम में जाके गीज़र ऑन करना है और उसके पानी को अच्छे से गर्म होने दीजिए, आधा घंटे के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद आप जो टैप है उसको चला दीजिए और बाथरूम का गेट बंद कर दीजिए। जो पानी होगा वो बहुत ज़्यादा गर्म होगा, जिसकी वजह से बाथरूम में एक स्टीम अपने आप प्रोड्यूस हो जाएगी और वो क्लोज्ड एनवायरनमेंट है तो बहुत अच्छे से भाप बन जाती है। उसके बाद आप बच्चे को वहाँ ले जाइए, 5-7 मिनट वहाँ रखिए उसको और फिर वापस ले आइए। आप देखेंगे बच्चे को जब वो ब्रीथ करता है उस स्टीम को तो उसे बहुत आराम मिलता है। स्टीमर है आपके पास तो वेल एंड गुड, आप स्टीमर यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट थिंग जो आती है दैट इज़ सनलाइट। गाइस, सर्दियों के मौसम में, बिकॉज अभी बच्चे को सुबह सुबह धूप में ले जाना तो पॉसिबल नहीं होता, बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, हवा चलती है। वैसे तो सनलाइट नॉट ओनली इन विंटर्स बट हर एक मौसम में बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी होती है विटामिन डी के लिए। विंटर्स में आपको क्या करना है कि जब दोपहर का टाइम होता है, जब थोड़ी हवा कम होती है और जो धूप भी बहुत अच्छी होती है, इससे सेक लगता है, तो आप उस टाइम अपने बच्चे को आउटडोर ले जाइए। पार्क ले जा सकते हैं, आप छत पर ले जा सकते हैं, वहाँ पर बच्चे को अच्छी धूप दिखाइए जिससे कि बच्चे की ओवरऑल बॉडी में एक सेक लगता है और बच्चा बहुत ज़्यादा, आप देखेंगे उस दिन बहुत एक्टिव भी रहता है, बहुत हैप्पी रहता है बिकॉज बॉडी खुल जाती है।
अगली जो चीज़ आती है दैट इज़ स्पॉन्ज बाथ। अगर आपके बच्चे को थोड़ा सा भी सर्दी जुकाम है तो 1-2 दिन आप प्रेफर नहीं करते कि उसको नहलाओ, बिकॉज ये इससे उसकी जो सर्दी जुकाम के चांसेस होते हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाते हैं इस केस में आपको। लेकिन आपको हाइजीन का भी ध्यान रखना है, तो इस केस में करना क्या है, आप उसको स्पॉन्ज बाथ दे सकते हैं। आपको उसके एंटायर कपड़े बदलने हैं, प्लस आपको 2 मग्गे लेने हैं, जैसा हम आयांश के साथ करते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। हम 2 मग्गे लेते हैं, एक में हम वेट टिश्यूज़ डालते हैं जो वाइप्स होते हैं, और एक मग्गे में हम नॉर्मल एक कॉटन का कपड़ा डालते हैं। सबसे पहले दोनों मग्गों में गुनगुना पानी होता है। सबसे पहले हम वेट टिश्यूज़ से उसकी ओवरऑल बॉडी को वाइप कर देते हैं, जिससे कि जो भी डस्ट पार्टिकल्स हैं, जो भी गंदगी है वो अच्छे से निकल जाए। दोबारा में जो कॉटन का कपड़ा है हम उसको अच्छे से निचोड़ के पूरी बॉडी पर उससे क्लीन करते हैं। उसके बाद में अच्छे से पोंछ के उसकी ओवरऑल बॉडी पर मॉइस्चराइज़र लगा के उसको कपड़े पहना देते हैं। इस केस में बच्चे को उतना ज़्यादा पानी का एक्सपोजर भी नहीं होगा और बच्चा बहुत अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा। नेक्स्ट जो थिंग है दैट इज़ नेज़ल स्प्रे। अगर आपके बच्चे की नाक में बहुत ज़्यादा कंजेशन हो गया है, ब्लॉक हो गई है, वो अच्छे से ब्रीथ नहीं कर पा रहा है, ब्रेस्ट फीड भी नहीं ले पा रहा है बहुत अच्छे से, आपने देखा होगा कि बच्चे जब सोते हैं तो एक आवाज़ आती है घड़ घड़ की, बच्चों से उनकी नाक ब्लॉक हो जाती है। उस केस में आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, कोई भी एक नेज़ल स्प्रे ले सकते हैं, उसमें कोई हार्म नहीं होता। हमें भी एक डॉक्टर ने दे रखी है, बट टच वुड हमें उसकी अभी तक ज़रूरत नहीं पड़ी है, तो वो नेज़ल स्प्रे आप बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। बट इस केस में मैं आपको बोलूँगी कि डॉक्टर की रिकमेंडेशन के साथ ही यूज़ करें। जो लास्ट थिंग मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके बच्चे को सर्दी, खांसी, कफ, कोल्ड कुछ भी ऐसा हुआ है तो आप अपने बच्चे की स्लीपिंग पोजीशन पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। आप उसको साइड स्लीप कराएं। वैसे तो बच्चों को साइड स्लीप कराना वैसे ही बहुत अच्छा होता है। आप देखेंगे कि बच्चे को जब आप साइड से सुलाते हैं, मैंने अयांश के साथ बहुत ऑब्जर्व किया कि जब मैं उसको साइड से सुलाती हूँ तो बहुत लॉन्ग टाइम तक सोता रहता है। अगर मैं उसको स्ट्रेट सुलाती हूँ तो वो थोड़ी देर बाद उठ के बैठ जाता है। तो ये हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है एज ए पेरेंट कि हम उसे साइड स्लीप कराएं। और अगर बच्चे की तबीयत थोड़ी सी भी ख़राब है, उसे सर्दी, खांसी है, उसकी नोज़ ब्लॉक है, तो साइड स्लीप कराना अच्छा होता है। बिकॉज अगर आप साइड स्लीपिंग नहीं कराएंगे, बच्चा स्ट्रेट लेटा है, तो जो म्यूकस होता है वो ऊपर जाता है, जिससे कि आपका भी सर थोड़ा भारी हो जाता है। तो बच्चा तो बहुत ही छोटा होता है बेचारा, तो आप उसको साइड स्लीप करा सकते हैं। इससे उसको नींद अच्छी आएगी और उसको गर्माहट भी मिलती रहेगी। इन सब चीज़ों के अलावा गाइस आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को प्रॉपर कपड़े पहना के रखना है इस सीज़न में। बिकॉज ज़रा सा भी एक्सपोज़र होता है सर्दी से, ज़रा सा भी एक्सपोज़र होता है आउटडोर, जैसे बच्चा जाता है तो हवा लगती है, तो ये सर्दी खांसी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। प्लस इसके साथ साथ आपको हाइजीन का ध्यान रखना है। नेक्स्ट थिंग इज़ ऑलमंड। बच्चे अगर 6 महीने से बड़ा बच्चा है तो जो बादाम होता है वो आप घिस के बच्चे को आराम से दे सकते हैं। सुबह शाम थोड़ा थोड़ा बादाम बच्चे को दे दीजिए। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद तो आया ही होगा, प्लस इसके साथ साथ इस वीडियो से डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है बच्चों को इनिशियल स्टेज में रिकवर करने की। अगर आपके बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम कुछ भी ऐसा हुआ है इन विंटर्स में जो आपके बच्चे को परेशान कर रहा है, तो डेफिनेटली ये चीज़ें आपको हेल्प करने वाली है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन पर हिट करके हमें एक्नॉलेज कर सकते हैं, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन फील होता है कि यस लोगों को वीडियो पसंद आया है, उनको इन्फॉर्मेशन मिली है इस वीडियो से, एंड दे आर दिस इन्फॉर्मेशन इज़ वेरी हेल्पफुल फॉर देम। तो आप लाइक बटन पर हिट कर सकते हैं। प्लस अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, जो मैं हमेशा बोलती हूँ, उस पर क्लिक करके आप सब्सक्राइबर हमारे बन सकते हैं, जिससे कि हम जो भी वीडियो पोस्ट करें वो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए और आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। बाय बाय।